1000 फिल्में कर चुके करण अर्जुन सिंह। 12 वर्ष की उम्र में 20-20 घंटे काम सीखा है इन्होंने। एक फिल्म पर 10x16 के कमरे में 150 घंटे की मेहनत। इंडिया में सबसे बड़े फॉली आर्टिस्ट हैं करण अर्जुन सिंह। क्रिश 3, बाहुबली, दंगल, टाइगर जिंदा है जैसी फिल्मों से लेकर दिल्ली क्राइम, पाताल लोक जैसी वेब सीरीज तक इन सभी में फॉली आर्ट का काम इन्होंने ही किया है। ये इंडिया के टॉप फॉली आर्टिस्ट हैं, लेकिन यहाँ पहुँचने का सफर इतना आसान नहीं था। 12 साल की उम्र से ये इस काम को सीख रहे हैं, तब इन्हें रोज 20 घंटे काम करना पड़ता था। इतना काम था कि स्कूल भी हफ्ते में 1-2 दिन ही जा पाते थे। ये फॉली आर्ट यानी फिल्मों में शूटिंग के बाद हर सीन को रियलिस्टिक टच देने के लिए हर चीज के साउंड को एक 10x16 के कमरे में डब किया जाता है। जैसे पैदल चलने से लेकर दरवाजा खुलने, कुर्सी सरकने तक की आवाज। फिल्म में जितना काम हीरो हीरोइन करते हैं, उससे ज्यादा काम पर्दे के पीछे फॉली आर्टिस्ट करते हैं। एक छोटे से स्टूडियो में 2.5 घंटे की फिल्म में रियल साउंड इफेक्ट देने में करीब 150 घंटे का समय लगता है।